हाँ एलेक्स और अपन भी अपन सारी लॉबी पूरी देखिए ये साउंड आ रहा है, बहुत खराब साउंड है, और ये इसी अब मिटाना ही दिखाऊंगा। सारे अब सेटिंग्स पे जाना है, मिलिट्री वाले एक्सप्लोरमेंट पे ये जो दिख रहा है, वर्सिटी सीजे और क्या बोलते हैं माइकल नीचे स्क्रॉल करना है, डिवाइस प्रेफरेंसेस में जाना है। और फिर माफिया और गाइस मैंने 2 बार प्रेस करी, 1 बार प्रेस करना है आपको डिवाइस प्रेफरेंस में, फिर आपको साउंड में जाना है, और ये जो सिस्टम साउंड है ये ऑन है, इसको दबा के ऑफ कर देना है, यहाँ से ये ऑफ हो जाएगा। तो हो गया, थैंक यू गाइस। और जीतेंगे भाई, लास्ट में रहेंगे माइकल फ्रैंकलिन